बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, रहमान फार्म हाउस की टीम आज कॉलेज रोड बर्ड मार्केट रावलपिंडी में आपके लिए विज़िट कर रही है। ये देखें, कॉलेज रोड की फर्स्ट दुकान स्टार्ट हो चुकी है। ये देखें, बर्ड आप चेक करें, हैवी को और जब चेक करें, हंस वगैरह सारी चीज़ें आपके सामने, फैंसी हैंड पिजन सब चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं। व्यूअर्स, ये प्राइस बताने से मना कर रहे थे कि हमने आपके लिए एक रिव्यू दिया है। ये देख सकते हैं आप, पिजन चेक करें, बेहतरीन किस्म के पिजन फ्लायर भी मौजूद हैं और हर किस्म की पिजन ये देख सकते हैं। शराबी ये देखें, आपको कॉलेज रोड का विजिट आपको कराया और आपको बहुत रिव्यू करवाया है। ये चेक कर सकते हैं आपके ब्लैक शेयर और ये प्लम है, इसका जोड़ा देख सकते हैं, ये 8,000 का। ये देखें माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन 1500 रुपये। ये देखें, बहुत सारे केजेस, मुख्तलिफ रेट की केजेस थे। ये देख सकते हैं आप, हैवी बुक माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन बड़े साइज में। मैं सोचा आपको वीडियो बना लेते हैं जिसमें आपको हर किस्म के बर्ड और आपको ये बताना चाहते हैं कि कॉलेज रोड पे क्या क्या कौन कौन से बर्ड और एनिमल्स मिलते हैं। क्योंकि रेट बताने से मना कर रहे थे, तो हमने कहा चलो आपके लिए रिव्यू दे रहे हैं। ये देखें, आप चेक करें, कमरे कमरे जो है 800 का पेयर कह रहा था। ये देखें सैलून की अब ये देखें, कुडल आपके सामने खड़ा हुआ है। मुख्तलिफ किस्म के डॉग, मेल सेशन भी थे, रशियन भी थे और लेब्रा भी थे, देख सकते हैं व्यूअर। तो रहमान फार्म हाउस की टीम मेहनत आपकी गुब्बारा देख कर, बड़ा बेहतरीन किस्म का गुब्बारा। ये देखें, बड़े साइज़ वाले कबूतर जो हैं देख सकते हैं आप, बड़े ड्रेस, बड़े प्यारे प्यारे कबूतर, डॉग और प्लम हेड, पैरेट और काकाटू और सब चीज़ें आप जो देखें, कैट, मुख्तलिफ किस्म की। ये देखें, रशियन का पेयर 25,000 ये देख सकते हैं आप, सेशन 40,000 रुपये का एक पीस। और ये आ गया जावा वाइट में 7,000 रुपया, ब्लू मार्क 5,000 रुपया। ये कैट वो दे रहे थे 15,000, येलो वाली टिकट 10,000, वाइट वाली टिकट 8,000। ये रेट हमें बता दिए गए थे, लेकिन और रेट नहीं बता रहे, तो हमने कहा चलो आपके लिए बर्ड की रिव्यू ले लेते हैं कॉलेज रोड की। तो भी माशाल्लाह हमारी टीम आपके लिए बड़े बेहतरीन किस्म की वीडियो बनाती है और चेक करती है। तो आप माशाल्लाह चेक करें, बेहतरीन किस्म के। ये देखें, पेजिंग अमेरिकन बच्चे भी थे बीच में, बड़े बड़े किस्म के, यानी बहुत केजेस, मुख्तलिफ रेट के केजेस भी थे यहाँ पर, बड़े बेहतरीन किस्म के केजेस। ये देखें, मुख्तलिफ दुकान जो है मुख्तलिफ किस्म की आपके सामने देख सकते हैं। बेहतरीन बेहतरीन शॉप। ये देखें, बहुत बड़ी बड़ी शॉप कॉलेज रोड पर। कॉलेज रोड पर आपको हर किस्म के बर्ड, ये देखें, बेबी यंग पेयर एक के ये 3,000 का पेयर कह रहा था। ये नीचे जो है देसी और इसमें दूसरे ब्लैक वाले भी थे। ये टर्की का पेयर कह रहा था 15,000 का, और ये सिल्की बड़े वाले 6,000 का पेयर। माशाल्लाह बड़े बेहतरीन बेहतरीन और बहुत बेहतरीन किस्म के केजेस, डॉग, कैट, हर चीज़ आप ये भी आप देखें। वेबेक्स जो है, वेबेक्स का बड़ा जो 1,500 का, छोटा 800 का। यह आप चेक करें, मुख्तलिफ किस्म की फैंसी डॉग के बेबीज़ की भी बहुत बड़ी ब्रीड आएगी माशाल्लाह, बड़ा बेहतरीन। ये देखें, कॉलेज रोड बड़ा बिजी चल रहा है। बस ये बहुत बड़ी मार्केट है। फ़िश आपके सामने आ गई है। फ़िश का जोड़ा 400 से लेकर और 3,000 रुपये तक जोड़ा था। आप देखें, मुख्तलिफ़ कलर्स, मुख्तलिफ़ टैंक आपको मिल रहे थे यहाँ पे जो है। ये देख सकते हैं आप, देखें कितना बेहतरीन डेकोरेटेड टैंक बना हुआ है। तो माशाल्लाह बहुत अच्छी ये आप चेक करते हैं। एक ही कछुआ है। ये देखें, फिश टैंक्स वगैरह मुख्तलिफ डिज़ाइन में। तो व्यूअर्स, रहमान फार्म हाउस के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और कमेंट दें। तो हम आपके लिए वीडियो बनाते रहा करेंगे। वीडियो स्किप मत किया करें, हम आपके लिए मेहनत करते हैं, हमें भी अपनी ज़रूरत है।
हमारा चैनल फैमिली चैनल है व्यूअर्स। ये केट चेक करें, केट का बेबी इसका 15,000 का चेहरा था, ब्लू आइस में डबल कोट, नीचे पिजन्स देखें मुख्तलिफ टाइप की डक, बड़ी बेहतरीन किस्म की ये देखें, केट चेक करें डिफरेंट टाइप, ये हीरा मुर्गी देखें, और बड़ी बेहतरीन पिजन्स और हर चीज़ यहाँ पर मौजूद थी। तो व्यूअर्स माशाल्लाह ये डक्स चेक करें, मॉस्कोवी डक, दूसरे डक 5,000 6,000 का पेयर था। और ये मुख्तलिफ हैंड्स की वैरायटी चेक करें पिजन्स की, बहुत बेहतरीन। कॉलेज रोड पर आज बर्ड्स आए हुए थे, हर किस्म के बर्ड्स मौजूद थे और हर किस्म के मौजूद थे, केजेस की मुख्तलिफ वैरायटी के थे। व्यूअर्स ये आपके सामने कॉलेज रोड का ओवरव्यू है, लोग सेलिंग और परचेजिंग कर रहे हैं। ये देखें आप, ये शॉप चेक करें, ये हैंड्स की वैरायटी भी थी और पिजन्स की वैरायटी भी थी माशाल्लाह। तो ये आपके सामने काका 2 जो कि 2,80,000 का, और ये 70,000 का पेयर वाइट की 80,000 का। ये देखें ये 2 लाख का येलो वाला 70,000 का, और ये सारे एग्जॉटिक बर्ड से लेटेस्ट का पेयर चेक करें। ये येलो का पेयर देखें, येलो के 3-4 पेयर थे इनके पास। ये 25,000 का पेयर, ये देख सकते हैं आप 30,000 का 1 पीस, ये भी 20,000 का पेयर, और ये आपके सामने जो है ये 35,000 का 1 पीस, और ये वाला जोड़ा जो था 70-75,000 रुपये का था। ये शॉप जो कि बर्ड की शॉप कवर भी है, तो ये आपके सामने माशाल्लाह देख सकते हैं, एसोसिएट भी है, कैजेस भी हैं। और रहमान फार्म हाउस टीम आई आपके लिए कॉलेज रोड पर वीडियो बना रही है, वीडियो लाजमी देखें। ये देख सकते हैं ये तो बर्ड की शॉप में आपके में और बर्ड के साथ वीडियो बन रही है। तो व्यूअर्स जो हम याद रखें, और इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे। हमने कॉलेज रोड की वीडियो बनाई है, तो वीडियो स्किप मत करें, वीडियो लाजमी देखें। तो इंशाअल्लाह नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।